कभी कभी ऐसा महसूस होता है, जैसे महसूस होता है या कभी सचमुच में होता है कि जरा सा छींकने पे या थोड़ा सा भी स्ट्रेस होने पे कुछ ड्रॉप्स जो है यूरिन की निकल जाती हैं। अक्सर ये जो है बच्चे होने के बाद में या फिर ज़्यादा उम्र की औरतों में ऐसा देखा जाता है। तो आज हम बात करने वाले हैं स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस की। मैं हूं आपकी दोस्त डॉक्टर फरज जहां, ऑब्स्टेट्रिशियन एंड गायनेकोलॉजिस्ट, अल्ट्रासोनोलॉजिस्ट। तो आज हम स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस के बारे में बात करेंगे। स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस मतलब ड्यूरिंग स्ट्रेस, जैसे किसी भी वजन उठाने पर, प्रेगनेंसी में, या फिर जरा सा छींकने पर या फिर खांसी करने पर ही आपको यूरिन की ड्रॉप्स निकल जाती हैं और आपसे यूरिन जो है कंट्रोल नहीं होता है। तो इसको हम कहते हैं स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस। ये अक्सर प्रेगनेंसी में देखा जाता है या पोस्ट डिलीवरी जो है ब्लैडर जो है स्फिंक्टर थोड़े लूज हो जाते हैं या थोड़ा सा नर्व्स जो है वीक हो जाती हैं, उसकी वजह से ये स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस देखा जाता है। जो हमारा यूरिनरी ब्लैडर है, पेशाब की थैली है, इसमें दो स्फिंक्टर होते हैं, मीन्स दो वॉल्व होते हैं। एक होता है आपका इंटरनल स्फिंक्टर, एक होता है एक्सटर्नल स्फिंक्टर। जो इंटरनल स्फिंक्टर है इसका कंट्रोल आपके हाथ में नहीं होता है। तो जब आपका एक लिमिट से ज़्यादा, लगभग जो है 800 780 ml यूरिन भर जाता है, तो आपका ये इंटरनल स्फिंक्टर जो है खुल जाता है। लेकिन आपका एक्सटर्नल स्फिंक्टर ये वॉलंटियरी है, ये आपकी मर्जी से, जब आपका जो है कंडीशन फेवरेबल होंगी तभी खुलेगा। तो जब आपके जो है आपके पास आप कर सकते हैं, तो ये इसका जो है कंट्रोल आपके पास होता है एक्सटर्नल स्फिंक्टर का। लेकिन कभी कभी इसका कंट्रोल भी जो है वो ख़त्म हो जाता है या वीक हो जाती हैं इस एक्सटर्नल स्फिंक्टर की मसल्स। तो ऐसा अक्सर देखा गया है आफ्टर डिलीवरी के बाद में, क्योंकि बेबी का पास होता है, उसकी वजह से जो है थोड़ी सी नर्व्स वहाँ की डैमेज हो जाती हैं स्फिंक्टर की, और ड्यूरिंग स्ट्रेस छींकने के दौरान या खांसी करने के दौरान कुछ ड्रॉप जो हैं यूरिन की निकल जाती हैं। ये तो हमने अब प्रॉब्लम समझी। इसका इलाज क्या है? देखिए, ये ज़्यादातर स्ट्रेस में होता है, तो पहले तो स्ट्रेस थोड़े से अवॉइड करें। मीन्स जैसे इसका जब हम ज़्यादा डायूरेटिक लेते हैं, जैसे चाय कॉफ़ी, थोड़ा अवॉइड करें। अगर रात में बार बार जाना पड़ता है तो हम जो है सोने से 2 घंटे पहले ये कैफीन और वाटर इंटेक बंद कर दें। और तीसरा सबसे इम्पॉर्टेंट इसमें है कीगल्स एक्सरसाइज। कीगल एक्सरसाइज ये एक पेल्विक फ्लोर की एक्सरसाइज है। जब डिलीवरी होती है तो जो पेल्विक फ्लोर है, जो हमें आगे जो है यूरिनरी ब्लैडर का स्फिंक्टर होता है, और बीच में जो है वेजाइनल ओपनिंग होती है, और पीछे जो है रेक्टल स्फिंक्टर होता है। तो ये फ्लोर जो है अपनी जगह पे होता है, लेकिन जब डिलीवरी होती है तो ये फ्लोर थोड़ा लूज हो जाता है। तो इसके लिए इस फ्लोर को वापस से अपनी जगह करने के लिए आपको कीगल एक्सरसाइज करनी पड़ेगी। ये कीगल एक्सरसाइज है, मीन्स आपको ये एक्सरसाइज करनी है। आपको दिमाग ये सोचना है कि आपको ब्लैडर और रेक्टम फिल है, और आपको टाइट करके ये फ्लोर को ऊपर टाइटली आपको स्फिंक्टर, ब्लैडर स्फिंक्टर और जो है रेक्टल स्फिंक्टर को टाइट करना है। यानी कि आपको बिना ज़रूरत के, बिना आपको अर्जिंग के, आपको पेशाब की अर्जिंग नहीं हो रही है, आपको वो जो है ये मोशन की अर्जिंग नहीं हो रही है, लेकिन आपको टाइट करके ऐसे रोकना है कि जैसे आपको अर्ज है और आप जा नहीं सकती हो, और आपको इसे कंट्रोल करना है। ऐसा आपको दिन में 3-4 बार करना है, और एक सिटिंग में लगभग 50 टाइम्स करना है। 4 बार और एक बार में 50 बार आपको ये टाइट करके स्फिंक्टर सारे रखने हैं। पेल्विक फ्लोर जो आपका लूज हो चुका है उसको आपको ऊपर टाइट करके रखना है एकदम। ये आपका धीरे धीरे, जैसे पहलवानों की मसल्स बन जाती हैं, ऐसी आपकी नीचे जो है ये जो वॉलेंटरी मसल्स हैं, स्फिंक्टर हैं, ये सब आपके टाइट हो जाएंगे। इसे कीगल एक्सरसाइज कहते हैं। तो अगर आप इस बारे में कुछ और जानना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।